Okay students, now I am discussing parallelogram law of vector addition. Now this law is also used to add the two vectors. According to this law, if two vectors are acting on a particle at the same time are represented in magnitude and direction by the two adjacent sides of a parallelogram drawn from a point, their resultant vector is represented in magnitude and direction by the diagonal of the parallelogram drawn from the same point. क्या है ये पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन? इफ देर आर टू वेक्टर्स एंड दीज टू वेक्टर्स आर रिप्रेजेंटेड, दिस इज वेक्टर ए एंड दिस इज द वेक्टर बी. दीज टू वेक्टर्स आर रिप्रेजेंटेड बाय द टू एडजेसेंट साइड्स ऑफ द पैरेललोग्राम, राइट? दिस इज ओ पी एंड दिस इज क्यू. नाउ इफ यू कंप्लीट दिस पैरेललोग्राम बाय ड्रॉइंग अ वेक्टर पैरेलल टू दिस ए एंड दिस इज पैरेलल टू बी, देन द रिजल्टेंट इज ड्रॉन here by the diagonal of the parallelogram from the point, from the common point where they get started, right student? So this is the resultant R. Now we have to discuss its analytical treatment. Student, analytical treatment I am not going to discuss, only I am telling you it's because it is same as triangle law of vector addition and sir already told you, so I think no need to tell you about this. So you can see it here, this is OPSQ. Here this is OP vector A, these two are the parallel sides, so this angle is theta, so this is also theta. Again you have to take this triangle. अभी जो हमने डिस्कस किया ट्राइंगल लॉ में एनालिटिकल ट्रीटमेंट में, इन ट्राइंगल ओ एन एस, ओ एस स्क्वायर इज इक्वल टू ओ एन स्क्वायर प्लस एस एन स्क्वायर. ओ एन को आप क्या लिख सकते हो? ओ पी प्लस पी एन. आप पी एन हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं पिछले केस में, एस एन भी निकाल चुके हैं, नहीं तो यहाँ देख लेना, ठीक है? इट इज ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, ओपन द स्क्वायर, बी स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस टू ए बी कॉस थीटा, बी स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा. कंबाइन करोगे ये टर्म्स तो आपके पास रिजल्टेंट आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा. डायरेक्शन फाइंड आउट करने के लिए व्हाट इज द एंगल इट मेक विद द ए वैक्टर, टेंजेंट बीटा वी हैव टू फाइंड आउट, एस एन डिवाइड बाय ओ एन. तो एस एन डिवाइड बाय ओ एन करोगे, इट इज बी साइन थीटा डिवाइड बाय ए प्लस बी कॉस थीटा. Student, it is same as triangle law of vector addition. Now we have to discuss the special cases. So here the resultant is under the root of a square plus b square plus 2ab cos theta. This is very important to calculate, to find the analytical treatment. And what is tangent beta? Beta is the angle it make here. It is b sine theta divided by a plus b cos theta. Right, student? Now, case first we have to discuss if the two vectors are parallel. A is parallel to vector B. अगर A parallel to B है, A parallel to B का मतलब like in this way, right? तो theta कितना हो जाएगा इनके बीच में? Zero. और cos zero आपका कितना होता है? One. तो resultant आपका और cos की maximum value क्या होती है? Cos zero is the maximum value of cos theta. तो this is R equal to A square plus B square plus 2AB cos zero. This is R equal to A square plus B square plus 2AB. तो आपके पास ये कितना आ जाएगा? Under the root of A plus B whole square. And you can write this is R maximum. Why it is R maximum? Square root लोगे, it is because cos theta maximum आपका क्या होता है? Plus 1 पे. cos theta की maximum value, cos theta maximum value is plus 1. So that's why it is R maximum. Case 2. If A is anti-parallel to B, और अगर इसकी direction देखें, अगर इस resultant की direction देखें, तो tangent beta कितना आ जाएगा? B sin 0 divided by A plus B cos 0. तो this is also 0. तो जब दोनों vector same direction में है, तो resultant की direction भी क्या होगी? Same as that of A or B. If A is anti-parallel to B, anti-parallel का मतलब क्या हुआ? A अगर इधर है और B इधर है, तो आपका बी थीटा कितना हो जाएगा? 180 डिग्री. थीटा 180 होते कॉस 180 कितना होता है? माइनस 1. और ये क्या है? इसकी मिनिमम वैल्यू. कौन सी वैल्यू है ये? मिनिमम वैल्यू. तो आपके पास आर कितना आ जाएगा? अंडर द रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab. क्योंकि जब कॉस 180 पुट करोगे इसके रिजल्टेंट में, तो आर मिनिमम इज अंडर द रूट ऑफ ए माइनस बी होल स्क्वायर. सो आर मिनिमम इज ए माइनस बी. और इसमें भी बीटा कितना होएगा? साइन 180 आपका कितना हो जाएगा? जीरो. दिस इज बी साइन 180 ए प्लस बी कॉस 180.
ठीक है, तो बीटा इज टेंजेंट बीटा इज जीरो, साइन 180 इज जीरो, राइट स्टूडेंट. इट मीन्स द डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट इज आइदर सेम एज ए और बी. सो हेयर वी कैन से दैट इट इज अलोंग द डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर हुज मैग्नीट्यूड इज मोर. नाउ द थर्ड केस इज इफ ए इज परपेंडिकुलर टू बी. केस थ्री इज ए इज परपेंडिकुलर टू, केस थ्री ए इज परपेंडिकुलर टू बी. अगर ए परपेंडिकुलर टू बी है, दिस इज ए एंड दिस इज बी. Now, what is the resultant? This one is the resultant. Complete this parallelogram, right? This is A. Now, R is equal to A square plus B square plus 2AB cos 2AB cos 90. What is cos 90? It is 0. It is equal to A square plus B square. So, ye resultant aajega under the root of A square plus B square. And what is this? This angle is 90. What is this? This is tangent beta. Tangent beta is B sin theta divided by A plus B cos theta. Theta ki value put karo isme. Theta 90 is sin 90 divided by A plus B cos 90. Cos 90 is 0. Ye term 0 ho jayegi. It is B divided by A. Student, you can directly calculate in this triangle. This is vector B. This is perpendicular over base. Right? So, here tangent beta is B divided by A. Student, for finding the direction, you can write it as beta is tangent inverse of B upon A. Jab aap isko tangent ko idhar le jao, to ye aapka tangent inverse likh diya jata hai. Right? Now, the next law is polygon law of factor addition. Polygon law of factor addition is used for the number of vectors. Right? To polygon law mein kya hai? Ye bhi aapne kar rakha hai. पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन. इफ देर आर नंबर ऑफ फैक्टर्स दोज आर रिप्रेजेंटेड बाय द साइड्स ऑफ द पॉलीगन. दिस इज वेक्टर ए, दिस इज वेक्टर बी, दिस इज वेक्टर सी. देर आर नंबर ऑफ फैक्टर्स, दीज आर रिप्रेजेंटेड बाय द साइड्स ऑफ द पॉलीगन, राइट. देन द रिजल्टेंट इज रिप्रेजेंटेड बाय द क्लोजिंग साइड ऑफ द पॉलीगन टेकन इन द अपोजिट ऑर्डर. ये देखो ये सारे क्या है, सेम ऑर्डर में, लेकिन जो आपका रिजल्टेंट है दैट इज रिप्रेजेंटेड बाय द क्लोजिंग साइड ऑफ द पॉलीगन टेकन इन अपोजिट ऑर्डर. ठीक है, तो रिजल्टेंट आर कितना होगा, ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी, ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी. तो अब इसको प्रूफ कर, इसका प्रूफ आता है, प्रूव इट बाय यूजिंग ट्राइंगल लॉ. प्रूव इट बाय यूजिंग ट्राइंगल लॉ. दिस इज वेरी इजी. यू कैन मार्क दिस एज ओ पी क्यू एस एंड टी. तो पहले ये ट्राइंगल ले लेते हैं. इन ट्राइंगल ओ पी क्यू, इन ट्राइंगल ओ पी क्यू, तो आपके पास ओ पी क्यू ट्राइंगल में ये दो वैक्टर ट्राइंगल लॉ लगाएं तो ओ क्यू इज इक्वल टू ओ पी प्लस पी क्यू. OP क्या है, A वेक्टर, और ये क्या है B वेक्टर. तो ये OQ आ गया. दिस इज इक्वेशन नंबर वन. अब इस सेकेंड ट्राइंगल लेते हैं, ट्राइंगल OQS. इन ट्राइंगल OQS, OS वेक्टर इज इक्वल टू OQ प्लस QS. OQ हम निकाल चुके हैं, A प्लस B, और QS आपका कितना है C. तो ये OS हो जाएगा, राइट. अब ओ एस के बाद नेक्स्ट ट्राइंगल लेंगे, ट्राइंगल ओ एस टी. ट्राइंगल ओ एस टी, ट्राइंगल ओ एस टी में ओ टी इज इक्वल टू, अगेन हम ट्राइंगल लॉ लगा रहे हैं, ओ टी इज इक्वल टू ओ एस प्लस एस टी. ओ एस कितना है आपका, हम निकाल चुके हैं, ए प्लस बी प्लस सी, और एस टी कितना है डी, और ये कितना है आर. तो हेयर वी हैव यूज द ट्राइंगल, थ्री ट्राइंगल्स, फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड, और इसमें हमने क्या लगाया, ट्राइंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन, राइट, टू फाइंड आउट दिस. ओके, इन द नेक्स्ट वीडियो आई एम डिस्कसिंग इट्स एप्लीकेशन एंड इट्स न्यूमेरिकल. थैंक यू.